आज हम लोग को मीट बनाते समय एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई। तो आज सुबह की शुरुआत होती है रात का बचा हुआ पूड़ी के साथ। तो रात में 3 पूड़ी और गोभी का सब्जी बच गया था, जो हम सुबह फटाफट से खा लेते हैं और हम चले जाते हैं अपना भाई के पास, जो प्याज में पानी दे रहा था। उसके बाद मैं अपना भाई को खाना खाने के लिए घर भेज देता हूँ और पानी को मैं पटाने लगता हूँ। और तभी हमारा दोस्त का कॉल आ जाता है और बोलता है जल्दी से आ जाओ, हमारा एक पार्टी है। उसके बाद मैं फटाफट से चला जाता हूँ अपना दोस्तों के पास, जहाँ पर मीट बना रहा था। वहाँ जाने के बाद मैं भी मीट बनाने में हेल्प करने लगता हूँ। उसके बाद पता चलता है हमारे दोस्तों ने मिर्ची लाना ही भूल गया था। और उसके बाद मैं चला जाता हूँ मिर्ची लाने के लिए और कागज में थोड़ा सा मिर्ची लेकर वापस आ जाता हूँ और मीट में थोड़ा पानी और मिर्ची डालकर थोड़ी देर के लिए पकने के लिए छोड़ देते हैं। और ये है हमारा मीट और मुरही। उसके बाद मीट और मुरही को अच्छे से मिलाकर खा लेते हैं।